आउज़ुबिल्लनताज़ीम बसमिल्लर इतकाफ़ का मतलब है दुनिया से अलग होकर एक जगह बैठ जाना अल्लाह ताला की इबादत करना औरतों के इतकाफ़ के लिए क्या हुक्म है और औरतों की इतकाफ़ के लिए कुछ शरायत का होना ज़रूरी है नाजरीन ये सब कुछ हम आपको अपनी इस वीडियो में बताएंगे ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा नफ़ इतकाफ़ उन इबादत में से है जो पिछले अम्बिया कराम सलाम के ज़माने से चली आ रही हैं और अल्लाह ताला ने कुर मजीद में भी इनका ज़िक्र फरमाया है अल्लाह सुबहाना व ताला ने अपने खलील हजरत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल आल्लम को बैतल्ला की तमीर के बाद तवाफ़ करने वालों एतकाफ़ करने वालों और नमाज अदा करने वालों के लिए इसे बैतुल्ला पाक साफ रखने का हुक्म दिया है गोया तवाफ़ो नमाज की तरह एतकाफ भी अल्लाह ताला के कुर्ब का ख़ास जरिया है कि बारी ताला ने अपने दो बुरगदा पैगम्बरों को मोत्फिन की खिदमत और उनके अजाज़ में मस्जिद हराम की सफाई और खिदमत का हुक्म इरशाद फरमाया है और रमज़ान के अखीर अशरा का एतकाफ करना वसल्लम की मुस्तकल सुन्नत है और इसकी फजीलत इससे ज़्यादा क्या होगी कि नबी करीम सहतमाम फरमाते थे इमाम जहरी फरमाते हैं कि लोगों पर तोजुब है कि उन्होंने अहतका की सुनत को छोड़ रखा है हज़रत अब्दुल्लह बिन उम्र रजी अल्लाह अन्हो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह रसोल्ला वसल्लम रमज़ान के आखिरी दस दिनों का अहतका करते थे नाजरीन अब हम बात करते हैं औरतों के अहतकाफ़ की औरतों के लिए भी अहतका करना सुन्नत है और सवाब का बायस है औरतों के लिए शर्य हुक्म यह है कि औरतें अपने घर की मस्जिद में इतकाफ़ करें यही उनके लिए बेहतर है और घर की मस्जिद से मुराद वो जगह है जिसे घर में नमाज जिक्र तलावत और दीगर इबादात के लिए मुतिन कर लिया गया हो अगर घर में इबादात के लिए पहले से ख़ास जगह मुतन नहीं तो एतकाफ़ के लिए घर के किसी कोने या ख़ास हिस्से में चादर या बिस्तर वगैरह डालकर एक जगह मुख्त कर ली जाए फिर उस जगह इतकाफ किया जाए अगर औरत शादीशुदा है तो उसके लिए हुक्म है कि पहले वो अपने शोहर से इजाज़त तलब करे फिर इतकाफ में बैठे शोहर की इजाज़त के बग़ैर इतकाफ अदा नहीं किया जा सकता इतकाफ के लिए रोज़े का भी होना ज़रूरी है अगर रोज़ा टूट गया तो इतकाफ भी टूट जाएगा इसलिए औरत की हैज़ की हालत में इनका रोज़ा भी टूट जाता है और एहतकाफ़ भी इसीलिए ख़वातीन जब भी रमज़ान के आखिरी दस दिनों में एतकाफ़ का इरादा करें तो उन्हें अपनी तारीख मालूम होनी चाहिए मोहतरम नाजरीन और इनको ये इत्मीनान हो कि अहतकाफ़ के इन दस दिनों में वो पाकी के अयाम में रहेंगी और अगर इनको ये डर हो कि ये पाक नहीं रहेंगी तो ये एतकाफ़ से परहेज रखें अब सवाल ये है कि किस वक्त बैठना है तो मोहतरम नाजरीन बीसवें रोज़े का सूरज गरूब होने से पहले पहले आप बैत यानी कि मस्जिद में दाखिल हो जाएं। बैत मस्जिद को कहते हैं घर की मस्जिद यानी वो हिस्सा ज़मीन जिसे एतकाफ़ के लिए तैयार किया और वहाँ जाकर दिल में इरादा कर लें अब इतकाफ़ के कुछ और शराइ हैं कि आप इतकाफ़ के दौरान अपनी जगह को गैर ज़रूरी काम के लिए नहीं छोड़ सकते अगर ऐसा करेंगे तो इतकाफ़ ख़त्म हो जाएगा टूट जाएगा बस ज़रूरी काम के लिए अपनी एतकाफ़ या इबादत की जगह को छोड़ा जा सकता है अगर कोई आप तक खाना पहुंचाने वाला या पकाने वाला ना हो तो आप अपनी जगह छोड़कर बस ज़रूरत के तहत ज़रूरी काम कर सकते हैं लेकिन ख्याल रहे घर में कोई ना महरम आपको ना देखे इससे इतकाफ़ टूट सकता है जिस कमरे में बीवी इतकाफ कर रही शोहर भी वहाँ आ सकता है लेकिन बीवी बाहर नहीं जा सकती और मियाँ बीवी के जो अजदवाजी ताल्लुक हैं इतकाफ़ के दौरान ये बिल्कुल नाजायज़ है और बाकी जितनी हो सके अपना वक्त बस इबादत में वक्फ कर दें नफली नमाज़ें कुरान पाक की तलावत ज़्यादा से ज़्यादा करें अल्लाह ताला आप के लिए आसानियाँ पैदा करे और आपकी इबादत और रोज़े कबूल फरमाए आमीन सुमा आमीन नाजरीन कमेंट बॉक्स में एक बार आमीन ज़रूर टाइप कर दें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके शुक्रिया